हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग की आशा करता हूँ लोग पिट गया होंगे। तो कैसे यहाँ पर थंबनेल देख के समझता हूँ किस टॉपिक पर वीडियो होने वाला है। बस क्या आपके पास Realme का 13 प्लस डिवाइस है? जी गैस, अगर आपके पास भी Realme का 13 प्लस डिवाइस, आप लोग कमेंट कर रहे हैं कि हमारे डिवाइस में स्पीकर प्रॉब्लम आ रहा है, स्पीकर में साउंड कम आ रहा है, स्पीकर में आवाज़ ही नहीं आ रही, कैसे ठीक करें। तो गैस यहाँ पर मैं इस प्रोमो को 100% फिक्स कराऊँ उससे पहले मैं आपसे एक ही बात बोलना चाहूँगा, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक कर देना। यहाँ पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर लेना। हम ऐसी इन्फॉर्मेशन वीडियो की लेके आते रहते हैं। अगर आपका कोई सवाल है कमेंट कर सकते हो, मैं उस कमेंट का रिप्लाई देने की कोशिश करता हूँ। गैस यहाँ पर कोई सवाल है, आपका रीजन कुछ भी हो सकता है। जैसे किसी भाई का सवाल है कि भाई हमने मोबाइल को जब से अपडेट किया है स्पीकर में साउंड कम हो चुका है। किसी भाई का सवाल है हमारे स्पीकर में पानी चला गया, स्पीकर में से पानी कैसे निकाला, हमारा मोबाइल पानी में गिर चुका था। किसी भाई का सवाल है हमारे स्पीकर में धूल मिट्टी बगी जिसकी वजह से साउंड कम आता है, कैसे ठीक करें। स्पीकर के रिगार्डिंग कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, आपको इस वीडियो को एंड तक फॉलो करना है। सबसे पहली बात तो आपको जाना सेटिंग के अंदर। गाइस यहाँ पर जैसे आप सेटिंग के अंदर आओगे, सबसे नीचे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा सिस्टम अपडेट का। जैसे किसी भाई का सवाल था कि भाई हमने मोबाइल को जब से अपडेट किया है हमारे डिवाइस में स्पीकर प्रॉब्लम आ रहा है। तो गाइस यहाँ पर एक चीज़ बोलना चाहूँगा, Realme के डिवाइस में कभी अपडेट के साथ में बग आ जाते हैं, जिसकी वजह से हमें काफ़ी सारे इशू देखने मिलते हैं। अगर आपको लगता है अपडेट करने के बाद आपका डिवाइस में स्पीकर प्रॉब्लम आ रही है, स्पीकर में साउंड कम आ रहा है या आ नहीं रहा है, तो आपको नेक्स्ट अपडेट का वेट ही करना है, जो कि वो एक बग फिक्स अपडेट को रिलीज करेंगे। उसमें आपके बग प्रॉपर तरीके से फिक्स हो जाएंगे, प्रॉपर तरीके से साउंड आने लगेगा। ये एक सॉफ्टवेयर इशू है, सॉफ्टवेयर अपडेट के साथ ही फिक्स हो जाएगा। तो आपको वेट एंड वॉच करना है नेक्स्ट अपडेट का। देन यहाँ पर आपको आना है बैक। जैसे बैक आओगे दोबारा से आपको सेटिंग में जाना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा सिस्टम एंड अपडेट का, इस पर आपको क्लिक करना है। सबसे नीचे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा SBT का, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप SBT पर क्लिक करोगे यहाँ पर आपको 4 ऑप्शन मिलेंगे ऊपर स्टार्ट, जनरल, विजन, हियरिंग, इंटरेक्शन। तो आपको तीसरे नंबर पर क्लिक करना है हियरिंग वाले पे। जैसे आप हियरिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे, सबसे पहली बात चैनल वॉल्यूम बैलेंसिंग पे क्लिक करना है। जो दिखाई दे रहा है लेफ्ट या राइट, यहाँ पर आपको चेक करना है कि लेफ्ट की साइड दिखा रहा है ये कि राइट की साइड दिखा रहा है। ठीक है, अगर ये लेफ्ट या राइट दिखा रहा है तो आपको इसे बीचों बीच में कर देना है। प्रॉपर तरीके से स्पीकर में से आवाज़ें आने लगेगी। यहाँ से आप क्या कर सकते हो, आप यहाँ से अपने स्पीकर की आवाज़ को बंद कर सकते हो। लेफ्ट या राइट कर देना, स्पीकर बंद हो जाएगा। ये जनरली होता क्या है, 2 स्पीकर हैं तो एक स्पीकर को आप बंद कर सकते हो, नीचे ऊपर वाले को, ये काम में आता है। बट आप यहाँ पर बीचों बीच में कर देना, डिफॉल्ट पे ऑटोमेटिकली साउंड है प्रॉपर तरीके से स्पीकर में से आने लगेगा। किसी भाई का सवाल है कि भाई हमारा तो ऑलरेडी बीचों बीच में लगा हुआ है, स्पीकर में कम आवाज़ आ रही है, आ नहीं रही है, तो आपको करना क्या है, एक बार इसे लेफ्ट या राइट करके दोबारा से इसे बीच बीच में लगा देना। मतलब एक बार इसे आके हिला देना, अपडेट कर देना। कभी कभी साउंड ऑटोमेटिक रुक जाता है, वो आने लगेगा प्रॉपर तरीके से। देन यहाँ पर आपको करना है बैक। इतना करने के बाद अब आपको किसी भाई का सवाल था स्पीकर में पानी बच चुका है, धूल मिट्टी चली गई जिसके साउंड कम आ रहा है, तो आपको करना क्या, किसी भी एक गूगल पे जाना है, ब्राउजर पे। जैसे आप ब्राउजर पे जाओगे वहाँ पर आपको सर्च करना है क्लियर स्पीकर। जैसे आप क्लियर स्पीकर सर्च करोगे आपके सामने एक वेबसाइट आएगी जिसका नाम है फिक्स माई स्पीकर। फर्स्ट वेबसाइट पर ही आपको क्लिक करना है। जैसे आप फर्स्ट वेबसाइट पर क्लिक करोगे आपके सामने एक नया इंटरफेस आएगा, जो कि देख सकते हो ऊपर करके आना है आपको। ये बटन सा दिखाई दे रहा है वाटर सा निकलता हुआ, इसी पे आपको क्लिक करना है। बट यहाँ पर आपको ऐड वगैरह दिखाई दे सकते हैं क्योंकि वेबसाइट बिल्कुल फ्री है। देखो ऐड आ गए, तो आपको ऐड पर हटा देना है, ध्यान नहीं देना है। ठीक है, तो आपको इस पर क्लिक करना है, ये गोटा सा है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे काफ़ी लाउडली साउंड होगा, धूल मिट्टी डस्ट पानी वगैरह कुछ भी भरा हो स्पीकर में निकाल कर फेंक देगा। चलिए हम क्लिक करते हैं। तो देखा मैंने जैसे क्लिक किया काफ़ी लाउड साउंड हुआ होगा, पता नहीं मुझे साउंड नहीं आया क्योंकि मेरे डिवाइस में माइक लगा हुआ, आप देख सकते हो ऊपर स्क्रीन पर। एंड मैं एडिटिंग करूंगा तभी मुझे मालूम पड़ेगा। बाई चांस अगर नहीं आया होगा तो आप ऐसी ट्रिक को फॉलो करना, काफ़ी लाउड साउंड होगा, धूल मिट्टी डस्ट वगैरह निकाल कर फेंक देगा। एंड उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक कर देना, यहाँ पर पहली बार आए हो सब आप कोई सवाल आपका कमेंट कर सकते हो। थैंक यू सो मच। आज की वीडियो में बस इतना है।